ऐसे राइडर से 2 कदम दूर ही रहना चाहिए भाई। हाय गाइज, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हो आप सब? आई होप बहुत ही बढ़िया होंगे गाइज। यार बहुत टाइम बाद व्लॉग आ रहा है, उसके लिए सॉरी। बिकॉज यार आप सभी को मालूम है, जो मेरे से इंस्टाग्राम पे कनेक्टेड है, बहुत ज़्यादा ट्रैवल चल रहा था, साथ में ब्रांड के शूट्स भी बहुत ज़्यादा थे। बट आज की वीडियो बहुत बढ़िया